So this is Dr. Bhupesh from Dr. BKM Institutes once again. Again, we are going to solve another sample paper. That is basically, this is one of the letters we have been doing for ages and ages. Again, repeating the same thing just to make sure that there has not been any change in the writing. As far as OET writing is concerned, whether it was 2010, 2010, or now it's 2021. Nothing has changed in OET writing, and still, you know, the way of checking and everything has been same. There have been few additions like, you know, cohesiveness and others, but again, it has not made much difference. So this is a very old letter using the information given in the case notes, write a letter to Mrs. Holden's GP, Dr. Ema Gustav. So the most important thing over here is that this GP is basically well known to patient. So he knows about patient because he is patient's GP. वो उसी का GP है. मतलब जो patient है हमारा उसी का GP है. तो basically GP is basically well known to the patient. So that means कि GP अगर पहले से जानता है, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि उसको social history के बारे में पता होगा. इसका मतलब ये है that he must be knowing about the medical history as well. तो जीपी जो आपका लोकल जीपी होता है, जो आपका पर्सनल जीपी होता है, उसको आपके बारे में सब कुछ पता होता है. वैसे भी इस लेटर में सबसे खास बात है, मोस्ट ऑफ द टाइम व्हेन यू विल सेंड अ पेशेंट टू द फॉलो अप केयर, इट विल नॉट बी अ जीपी, इट वुड बी लाइक डिस्ट्रिक्ट नर्स, इट वुड बी कम्युनिटी नर्स, इट वुड बी एट द नर्सिंग रैंक और मे बी द सोशल वर्कर हु विल प्रोवाइड द फॉलो अप केयर. लेकिन जीपी फॉलो अप केयर प्रोवाइड कर सकता है, क्योंकि मान लो अगर स्पेशलिस्ट ने कुछ किया है तो पेशेंट वापस अपने क्लिनिक जीपी के पास जाता है और जीपी वहां पे फॉलो अप केयर देता है. तो इस लेटर में ये दो खास बातें हैं कि नॉर्मली डॉक्टर फॉलो अप केयर नहीं देता है, बट इस केस में दे सकता है क्योंकि वो उसी का जीपी है. तो स्पेशलिस्ट ने अटेंड करके जो भी जीपी को इंस्ट्रक्शन दी होगी, जीपी वो फॉलो करेगा. जीपी विल फॉलो दोज इंस्ट्रक्शन. सो इन दीज पर्टिकुलर लेटर्स यू डोंट हैव टू राइट सोशल हिस्ट्री और मेडिकल हिस्ट्री. Even if at all, that's what I always say. Please listen to this letter 2-3 times, because I always say it's listening to the multiple times that increases your efficiency. But anyhow, just to tell you in a better way, ki you don't have to write social or medical history. If at all you write, agar aapko likhna hi hai examiner ko ye batane ke liye ki mujhe ye bilkul letter samajh aa gaya hai, to aise letter ke 3 main punches hote hain. First, I am writing this letter regarding one of your patients, Miss Holden. So sabse first punch in letters like these is this thing that you have to write, I am writing this letter regarding one of your patients. Because वैसे भी अगर स्पेशलिस्ट के पास जा रहा है फॉरेन कंट्रीज में, तो सबसे पहले वो जीपी के पास जाता है, जीपी आगे रेफर करता है उसे स्पेशलिस्ट के पास. सो दैट इज बेसिकली द प्रोटोकॉल ऑफ फॉरेन कंट्रीज. सो दैट इज हाउ इट विल गो. सो अगर वो स्पेशलिस्ट के पास पहुंचा है तो ये पक्का है दैट ही वुड हैव बीन रेफर्ड बाय जीपी. सो आई एम राइटिंग दिस लेटर रिगार्डिंग वन ऑफ योर पेशेंट्स मिस होल्डन, हु वाज रेफर्ड टू अस for this and this thing, जो भी उसके पर्पस के लिए आई थी. अगर मैं इस लेटर के हिसाब से पर्पस ढूंढूं, तो ये किस लिए आई थी? Cynthia Holden marital status of chronic venous leg ulceration के लिए कह रहे, for the treatment of chronic venous leg ulceration. So that is what you can write. I am writing this letter regarding one of your patients, Miss Holden, who was referred to us after, ये ऐसे भी लिख सकते, who was referred to us after being diagnosed with chronic venous leg ulceration. या ऐसे भी कह सकते हो, who was referred to us and was later diagnosed with chronic venous leg ulceration. So you can write, who was referred to us and was diagnosed with us. That is how you would write chronic venous leg ulceration. So that is how you will put this particular thing. And then you will start writing, you know, जब symptoms वगैरह के बारे में. तो first punch ये होता है इन letters का, जब same बंदे को refer करना होता है तो first punch इस line में आता है. So और last और second punch आता है, I'm writing this letter regarding this patient, ये वो करके, now the patient is better, so she is being discharged. जब आप ये लिख चुके होते हो first paragraph में, I'm writing this letter regarding this
पर्सन यानी कि मिस होल्डन हु वाज एडमिटेड हु वाज रेफर्ड टू अस एंड वाज डायग्नोस्ड विद क्रोनिक वीनस लेसरेशन. नेक्स्ट लाइन आफ्टर ट्रीटमेंट हर कंडीशन इज बेटर. तो आप ये बताते हो कि ट्रीटमेंट के बाद कंडीशन बेटर हो गई है. सो शी इज बीइंग डिस्चार्ज्ड. आप ऐसे बताते हो कि इसलिए उसको डिस्चार्ज किया जा रहा है. एंड यू आर एडवाइज्ड टू फॉलो फ्यू इंस्ट्रक्शंस फॉर हर स्पीडी रिकवरी. तो प्लीज याद रखना कि जब ऐसा लेटर आएगा तो आपको कभी भी वो नॉर्मल वाला पैटर्न जो हम फॉलो करते हैं वो लिखते हैं. सो शी इज बीइंग डिस्चार्ज्ड एंड फॉर दिस एंड दिस केयर. तो इस वाले लेटर्स में जब आप पेशेंट को सेम जीपी के पास भेजते हो कभी भी फॉर नहीं लिखना होता, क्योंकि हम इसके जीपी को इसलिए भेज रहे हैं क्योंकि जीपी को इंस्ट्रक्शंस फॉलो करनी है. तो यहाँ पे हमेशा इन लेटर्स में चेंज करना है. तो मैं पूरा फर्स्ट पैराग्राफ बोल देता हूँ. आई एम राइटिंग दिस लेटर रिगार्डिंग मिसेज होल्डन रिगार्डिंग वन ऑफ योर पेशेंट्स कोमा मिस होल्डन कोमा हु वाज रेफर्ड टू अस एंड वाज डायग्नोस्ड विद क्रोनिक वीनस लेग अल्सरेशन ऑन 12th April 2010. Now after treatment her condition is better, so she is being discharged and you are advised to follow few instructions for her speedy recovery. This is our first paragraph, so that will set up the tone for the ये. और अगेन बाकी अगेन मैंने बताया सबसे इंपॉर्टेंट चीज डिस्चार्ज प्लान होती है, फिर ये तो लास्ट में लिखना है. लेकिन वैसे देख लेते हैं डिस्चार्ज प्लान में क्या क्या है. हमें फॉलो अप केयर देना है, डिस्ट्रिक्ट नर्स को ऑर्गेनाइज करना है डेली ड्रेसिंग के लिए. तो ये जीपी ही करेगा. जीपी कैन अरेंज डिस्ट्रिक्ट नर्स to organize daily dressing and monitor medications, encourage patient to limit outdoor activities ki bahar nahi ghumna jab tak ki heal na ho jaye, elastic stocking and well balanced diet should be encouraged, and further patient should be advised to avoid sitting for longer periods, no hot baths should be taken and the leg needs to be kept elevated whenever possible. So I have recorded everything, so aapko dikkat nahi hogi. Discharge plan ko kaise likhna hai main dobara bol deta hu. It would be greatly appreciated if you could provide follow-up care and organize a district nurse for daily dressing and monitoring medications. Full stop. Further, the patient should be encouraged to limit outdoor activities and to avoid sitting or standing for long periods of time. Apart from this, elastic stockings and well-balanced diet should be encouraged. Full stop. It is important for the patient not to take hot baths. And to keep his leg elevated whenever possible. That is how simple it is. So I've spoken it all. Then, अगर वैसे वैसे कहते हैं ना GP का वैसे मैंने ये बात की नहीं है, लेकिन अगर इसमें patient का address दिया होता ना, I hope patient का address दिया हो. नहीं, patient का address नहीं दिया. लेकिन अगर by chance दिया होता ना patient का address, तो you would have realized patient का address इस address से match करता Black Forest के. क्योंकि हमेशा जो GP होता है अपने local area में ही होता है. मैं generally information के लिए बता रहा हूँ कि जो फॉरेन में जीपी होता है वो आपके लोकल एरिया में होता है. जैसे ब्लैक फॉरेस्ट लिखा है ना, तो इसका एड्रेस भी कहीं ब्लैक फॉरेस्ट ही होता, तो वो अपने जीपी से रेफर हुआ होता. अब नॉर्मली अब फर्स्ट पैराग्राफ मैंने आपको बता दिया, तो दो पंचेज होते हैं फर्स्ट पैराग्राफ में, एक वन ऑफ योर पेशेंट्स और एक लास्ट लाइन में एंड यू आर एडवाइज टू फॉलो फ्यू इंस्ट्रक्शंस. इसको और बेटर लिख सकते हो अगर इसको पंच बनाना है. एंड बीइंग हर जीपी You are advised to follow. मतलब ये तो सबसे बेस्ट है, ये इससे अच्छा कुछ नहीं हो सकता. जब आपने कह दिया उसके जीपी होने के नाते, that means being her GP, तो ये लास्ट लाइन का पंच है अगर आप यूज करना चाहते हो तो ऐसे लेटर्स. अगर यहाँ पे नर्स होता तो आप कह देते being district nurse of that area, ऐसे लिख देते being district nurse. Being district nurse, you are requested to. बस इतने में चल जाता. हर मत लिखना, क्योंकि जीपी अपना होता है. डिस्ट्रिक्ट नर्स कभी पर्टिकुलर नहीं होती, वो चेंज होती रहती है, पर जीपी हमेशा अपना ही होता है. तो बीइंग हर जीपी वहां पे जच रहा था, बट इन दिस केस इट विल नॉट गो फाइन. द नेक्स्ट थिंग दैट आई वुड लाइक टू टेल यू अबाउट दिस पर्टिकुलर लेटर. तो दो पंचेज हो गए हमारे, ये दो स्पेशल पंच होते हैं. थर्ड पंच में ऑन एडमिशन शी वॉज हैविंग दिस एंड दिस थिंग एंड एज यू ऑलरेडी नो शी हैज हिस्ट्री ऑफ दिस एंड दिस. बस इस पंच में क्या गलती होती है, ये सभी इंस्टीट्यूट सिखा तो देते हैं कि एज यू नो लिखना है. ये सभी सिखाते हैं कि ऐसे लेटर में एज यू नो लिखना है, पर ये बताना भूल जाते हैं जो मैं आपको बार बार बताता हूँ कि एज यू नो वाला लेटर कभी 100 के बिना पूरा नहीं होता. जैसे कि आप जानते हो उसको हाइपरटेंशन और एंजाइना है, तो हमने ये किया. तो आप इस केस में सोशल हिस्ट्री और मेडिकल हिस्ट्री काफी बड़ी है, तो आप इसे मिस कर सकते थे. इसमें से हमें कुछ भी नहीं चाहिए.
अगर आप लिखना चाहते हो इस पंच को ऐसे लिख सकते थे, एज यू नो शी वॉज हैविंग संकन एसिमेट्रिकल शेप वूंड एंड इन्फ्लुएंसिंग ऑन एडमिशन, सो वूंड क्लीनिंग एंड ऑक्लूसिव ड्रेसिंग वॉज डन. तो यू कैन रिलेट टू लाइन्स. तो सेकेंड पैराग्राफ सीधा इसका बन जाएगा, एज यू नो शी हैड संकन एंड एसिमेट्रिकल शेप्ड वूंड्स विद इन्फ्लेम्ड स्किन, सो वूंड वॉज क्लीन एंड ऑक्लूसिव ड्रेसिंग वॉज डन. फर्दर हाइपर ऑक्सीजन वॉज गिवन एंड हर लेग वॉज केप्ट एलिवेटेड फुल स्टॉप, ऑल्सो रेगुलर ड्रेसिंग वर डन. ऐसे फ्लो में चलेगा ये लेटर, इसमें सोशल हिस्ट्री और मेडिकल हिस्ट्री की आपको ज्यादा जरूरत नहीं पड़ेगी. On day two, compression bandage was done and pain relief and antibiotic therapy was commenced. Full stop. Along with that, zinc and iron supplements were also commenced. Full stop. Next paragraph. The patient responded well to the treatment and was advised that her progress would be slow. Will की जगह would कर सकते हो. Would be slow. अब यहाँ पे वो पंच डाल सकते हो, दैट हर प्रोग्रेस वुड बी स्लो. तो इसको आप मिक्स कर सकते हो, हर प्रोग्रेस वुड बी स्लो एज यू नो दैट शी इज हैविंग डायबिटीज, सो दैट इज वेयर यू कैन राइट. तो मतलब जरूरी नहीं है कि हमें सिखाया जाता है, मतलब अगेन आपने कहीं कहीं से सुना होता है तो कहा जाता है सेकंड पैराग्राफ की पहली लाइन में लिखो एज यू नो, इट इज नॉट इम्पोर्टेंट टू राइट इन दैट पैराग्राफ, यू कैन मेक इट इवन मोर इंटरेस्टिंग. सो सेकंड पैराग्राफ यू कैन डायरेक्टली गो, सो ड्यूरिंग हॉस्पिटल यहाँ से एज यू नो संकन एसिमेट्रिकल शेप वुंड्स वर गिवन वर देयर, सो वुंड वॉज क्लीन एंड ऑक्लूसिव ड्रेसिंग वॉज डन. अलॉन्ग विद दैट हाइपरबैरिक ऑक्सीजन वॉज गिवन एंड लेग वॉज केप्ट एलिवेटेड. Also, regular dressings were done on day two. यहाँ पे भी paragraph को लग कर सकते थे. Compression bandage was applied and along with that, pain relief and antibiotic therapy was commenced. Full stop. Zinc and iron supplements were also given. Full stop. As a result, patient responded well to the treatment, but she was also advised that her recovery progress would be slow. As you know that she is a known case of diabetes, तो ऐसे भी लिख सकते हो, as you know she is a known case of diabetes. फिर last paragraph मैंने आपको बताई दिया, it would be greatly appreciated if you could. So now I hope everybody would have understood, but still I'm going to ask you questions. So I'm just going to unmute you all so that you can ask any questions that you would have. So you can ask me any questions now. I have unmuted you all, so you can unmute your mics. Whosoever wants to ask any question, please. Sir, can we write our mutual patient? No, sir. It becomes too complex because she is not a mutual patient. वो तो हमारे पास सिर्फ 3 दिनों के लिए आई है. So she is not even our patient. For the time being, she is our patient. I am not saying you are completely wrong, but there is a big risk in saying so. Okay, sir. Thank you, sir. So I am writing this letter regarding one of the patients who was referred to us. ऐसे भी मत को by you. Who was referred to us? क्योंकि बड़े डॉक्टर के पास हमेशा रेफर होके आया होगा, तो मतलब उसमें भी रिस्क मत लो कि बाय यू मत लिखो. श्योर, थैंक यू सर. श्योर सर, थैंक यू. एनी अदर क्वेश्चन प्लीज ऑफ एनीवन? इज इट ऑल गुड? लाइक हैव यू ऑल अंडरस्टूड? ऑफ कोर्स यू वुड बी गेटिंग द रिकॉर्डिंग, यू वुड हैव थिंग्स टू बी asked even after listening to the recording, but still you can ask me if there is any doubt, just like that. Even if I have to repeat things, I will. Sir, इसमें इसे ऐसे लिख सकते हैं, so she is being discharged back to you for regular follow-up. मैम, we normally write she is being discharged. आपको शायद मैम ने भी यही बताया होगा. हम लिख सकते हैं, कोई गलती नहीं है इसमें बिल्कुल भी. लेकिन स्टिल आई वुड लाइक टू से व्हेन इट कम्स टू जीपी, तो ना डिस्चार्ज बैक ना थोड़ा सा मेरे को अजीब लगता है. वैसे कुछ गलती नहीं है. सो शी इज बीइंग डिस्चार्ज बैक, ऐसे लिखो, शी इज बीइंग डिस्चार्ज बैक इनटू योर केयर. ये लाइन भी फिर साथ लिख दो, एंड यू आर एडवाइज टू फॉलो फ्यू इंस्ट्रक्शन फॉर हर स्पीडी रिकवरी. Yeah, so write it this way. कहने का मतलब रुपिंदर मैम उसमें कुछ गलती नहीं है, पर डिस्चार्ज बैक ना ज्यादा अच्छा तब लगता है जब आप खासकर एक पेशेंट रिटायरमेंट होम से आया और वापस रिटायरमेंट होम जा रहे हैं. सो हम वहां पे लिख सकते हैं शी इज बीइंग डिस्चार्ज बैक टू योर रिटायरमेंट होम. तो वहां पे वो पंच लग जाता है जो हमें लगाना होता है. इसमें भी लगा सकते हो तभी, लेकिन अगर आप डॉक्टर के केस में लिख रहे हो तो उसकी केयर में वापस जाएगा, उसके घर नहीं जाएगा.
समझ रहे हो, वो उसकी क्लिनिक में वापस जाएगा, शी इज बीइंग डिस्चार्ज बैक इनटू योर केयर. डिड यू गेट दैट पॉइंट? यस सर. एंड यू आर सर एडवाइज्ड टू फॉलो फ्यू इंस्ट्रक्शंस फॉर हर स्पीडी रिकवरी. सिंपल. सर डिस्चार्ज प्लान में सर सेकंड पॉइंट है कि नर्स को वो मेडिकल वो उसके लिए मेडिकेशंस के लिए वो जीपी को ही लिखना है कि वो अरेंज आप अवॉइड कर भी सकते हो, लिख भी सकते हो. देयर इज नो इशू. यू कैन अवॉइड दैट एज वेल एज यू कैन राइट दैट. देयर इज नथिंग. इट्स जस्ट अबाउट द सेम थिंग, राइटिंग इन अ डिफरेंट वे. सो यू कैन राइट इट दैट वे और अदरवाइज यू नो दैट्स प्रीटी गुड टू गो टू बी ऑनेस्ट. लाइक नहीं तो आप उसको मिस भी कर सकते हो पॉइंट को. अगर लिखना है तो लिख दो, क्योंकि जीपी इंस्ट्रक्शन दे सकता है ना, ऑर्डर दे सकता है ऑर्गेनाइज करने के लिए. Sir, I have written a one line, so yes, I need to just ask about that. Yes, sir. Sir, I have written like, but she requires your attention for the speedy recovery, therefore she is being discharged back to your facility. Is that correct, sir? Nahin, sir. Abhishek, sir, that is the only thing I want to say. This is a very nice question. That is what exactly I want to say. Agar wo, hum usko isliye nahi bhej rahe, kyunki usko care chahiye. हम उसको प्रोटोकॉल के कारण भेज रहे हैं, क्योंकि अब आप उसके जीपी हो, तो मतलब ही इज काइंड ऑफ रिस्पॉन्सिबल फॉर इट. तो आप जो लिख रहे हो वही वो फोर वाला ही आ जाता है कि इसलिए हम आपके पास भेज रहे हैं क्योंकि उसको जरूरत है. नो नो नो, उसको जरूरत है इसलिए नहीं भेज रहे, क्योंकि वो पेशेंट ही आपका है इसलिए आपके पास भेज रहे हैं. ओके सर. दैट इज द डिफरेंस इन दीज काइंड ऑफ लेटर्स. मतलब दैट इज एग्जैक्टली वी आर टॉकिंग अबाउट अभिषेक सर, इसीलिए मैंने आपको बताया. लेकिन ये क्वेश्चन बहुत अच्छा है, ये क्वेश्चन मेरी उस बात को क्लियर करता है जो मैं कहना चाहता हूँ, कि इसीलिए हमने मना किया है कि इसको ऐसे नहीं लिखना कि देयरफॉर. इस वाले लेटर्स में हमेशा लिखना है कि शी इज बीइंग डिस्चार्ज बैक इनटू योर केयर एंड यू आर एडवाइज टू फॉलो, क्योंकि ये प्रोटोकॉल है. ओके सर. डू अंडरस्टैंड सर डिफरेंस बिटवीन द टू थिंग्स? श्योर सर. ये ही फर्क है. मतलब इसीलिए फोर कभी नहीं लिखना, क्योंकि कई बार ना रिटायरमेंट होम को लेटर आएगा, तो अगर आप रिटायरमेंट होम को लिखोगे कि उसको ये केयर चाहिए इसलिए आपके पास भेज रहे हैं, वो पेशेंट रहता ही रिटायरमेंट होम में है, वो वहां का रेजिडेंट है, उसको ठीक होके जाना ही वहां था, तो हम उसको इस कारण से नहीं भेज रहे कि उसको फॉलो अप केयर चाहिए. उसको जाना ही वहीं था, चाहे उसको फॉलो अप केयर चाहिए थी या नहीं चाहिए थी. इसलिए इस वाले लेटर्स में कभी भी ये रिस्क नहीं लेना दैट वी आर राइटिंग दैट शी रिक्वायर्स फॉलो अप केयर, दैट्स व्हाई शी इज बीइंग सेंट टू यू. ऐसा नहीं लिखना. नॉर्मली हम ऐसा ही लिखते हैं कि शी रिक्वायर्स योर केयर, दैट्स व्हाई शी विल बी अटेंडिंग योर कम्युनिटी सेंटर, बट इन दिस केस इट विल नॉट गो लाइक दिस. True. Thank you, sir. Done, sir. Done. Please make sure about this thing. This is a very important point, and that is why we are discussing it. That either, matlab in any way, she has to go to her GP. In any way, she would go back to her retirement home or wherever her home is. So at home, everybody is following the instructions because it's given as per the protocol. Yes. Thank you, sir. Sure, sir. Sure. Any other doubt of anyone, please. All right. So this is Dr. Bhupesh from Dr. BKM Institute. I'm switching off the recording, but still, if you would have any questions, we will of course take those questions, but I'm stopping the recording at the moment.